हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम खेलेंगे फ्री फायर मैक्स फिर से एंड हम खेलेंगे क्लैश स्क्वाड। चलो स्टार्ट करते हैं। भाई हो जाए यार स्टार्ट। नहीं। ये पांडा गुस्सा में है मेरा, देखना भाई। भाई रिएक्शन देखो इसका आप। चलो स्टार्ट हो गया क्या? क्लू, मिगेल और राफेल। अच्छा भाई, देखते हैं भाई क्या होता है मैच में। और वीडियो लगे तो One eternity later. लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज कर दीजिएगा। दोस्तों वैसे ये वाला बंडल है जिसके मैंने अपने हेयर लगाए हुए हैं, मैंने मैजिक क्यूब से निकाला था दोस्तों, जो दिवाली पे मिली थी। हाँ दोस्तों बताना आपने कौन से निकाला था? मुझे तो मतलब जो स्टार्टिंग में शायद ये डायमंड और मैच मैंने स्टार्ट किया था, तो मेरे दोस्त का निकल गया था बट मेरा नहीं निकला था। तो भाई मुझे चाहिए था ये भाई। चलो कोई बात नहीं, छोड़ते हैं उसको दोस्तों, अभी देखते हैं। पीछे देखो, पीछे पीछे देखो पीछे तो भाई, देखो। पीछे तो देखो। चलो भाई हमने इसका पीछे दिखा दिया। भाई एक बंदा है, कौन है ये हमारे बंदों को मार रहा है? तो विदाउट क्ला हो जा। उसका खत्म। उसका खत्म। भाई ये हुआ क्या? मुझे पता नहीं चला इस राउंड में हुआ है क्या। भाई दबा दब दबा दब। थम्सन नहीं मैंने। उसमें मन तो दोस्तों यूएमपी का बटता ना, बटा उसमें मेरे पास 500 कॉइन बचते, फिर मुझे 2 ग्लोबल चाहिए थी, तो उससे मैंने यूएमपी ले ली। बट उसमें M5 ले सकता था, बट आज पता नहीं थम्सन यूज करने का मन था। Okay. देखते हैं भाई क्या होता है सेकंड राउंड में। भाई फर्स्ट राउंड तो भाई एकदम समझ रहे हो समझ रहे हो आप समझ रहे हो। देखते हैं दोस्तों। हम ना गए ना शायद इस वाली जगह से बहुत सारे हाउस घर लगा दिए हैं। पहले नहीं थे इतने शायद, कभी मैं जिस हिसाब से याद है मुझे पहले नहीं थे इतने, अब ज़्यादा कर दिए, कुछ ज़्यादा ही कर दिए। तो कस्टम खेलते हैं ना तो इधर मन नहीं करता, कुछ ज़्यादा ही घर है। वाह अरे है कौन? है हमारे दोस्त को मार रहा है। ओए होए मेरी इधर निकला है। अरे भाई, अरे भाई यार, अजीब बंदा यार। अच्छा भाई मैंने उसको पीछे देखो, पीछे पीछे तो इसको खत्म। भाई हाँ सही लग रहा भाई वाला राउंड भी। दोस्तों आपको कैसे, अगर गेम अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज कर दीजिएगा। Okay. दोस्तों पता आपको MP5 UMP या थम्सन या MP40? दोस्तों मेरे हिसाब से तो यार फिलहाल जो आज मैं चला रहा हूँ, तो दोस्तों MP5 और UMP में कंपटीशन चल रहा है। मतलब दोनों बहुत ज़्यादा चलती है हाथ में भाई। गेम प्ले चलती है, सब अच्छे हैं, बट ज़्यादा दोस्तों मैं प्रेफर करना चाहूँगा अभी फिलहाल के हिसाब से UMP को, क्योंकि MP5 में चला रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छे खासे हेडी लग रहे हैं, बट पता कहीं ना कहीं वो UMP से कम है मुझे लगता है, जो मेरे हिसाब से। दोस्तों भाई गई, ये पता नहीं क्या बसर चल रही है। दोस्तों एक बॉम्ब ग्रेनेड फेंक देते हैं। दोस्तों इधर से जाके खिड़की से, ओ भाई भाई यार, भाई भाई This is not okay. भाई This needs to क्या stop now. अति उत्तम अप्रतिम। तो अगर आपको गेम में चलेगा तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। Okay. ओए दोस्तों मेरा रेस्ट फटा पड़ा है। चलो वेस्ट रिपेयर हो गया।
दोस्तों This, खत्म। this is not okay. दोस्तों किल भी नहीं रहे तुम यार, हो क्या पता नहीं। भाई आ जा। अरे भाई भाई दोस्तों हम एकदम एक तरफा खेल रहे हैं, सामने वाले का एक पॉइंट भी नहीं हुआ है। वही वही वाह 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 वाह। दोस्तों खत्म, इसी के साथ हम मैच को खत्म कर देते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी, गुड।